देखिए दोस्तों, इस बगुले के शिकार करने का तरीका। कैसे ये इस इतनी बड़ी मछली को पकड़ के अपने मुंह में घोल दिया है, मगर इसको पूरा निगलने की कोशिश कर रहा है। क्या इसको पूरा निकल पाएगा? आगे देखते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।